बोलो बोलिए जल्दी खुद से चलिए निकाल दे निकाल देते हैं। निकालेगा तो घुसाना भी पड़ेगा, तुम ही कर लो। फट जाएगी घुसाने में। कौन सा वाला है, अंदर वाला बाहर वाला? हाँ होशियारी से, ज्यादा अंदर के। हाँ भैया देखना कहीं तू अपने पर न गिरा लेना यार। दिख रहे हैं बैठे बैठे निकाले निकालो। निकाले हाँ निकालो निकाले। चलाइए तो बोल के यहाँ आके गिरा, बताओ। कुछ नहीं हुआ यार। ये हाथ से पकड़ो मोबाइल, ये हाथ से। चाय के यार लड़े में लगता है। पानी मगर करा देगा तुम ऐसे। ओ यार तुम टकरा चलो हो गया वीडियो। अरे बनाओ ना मेरे भाई चाय पिला दूंगा, एक चाय पिला दूंगा। जितना 100 ग्राम खा लिए रखिया, बाकी बात तुम भर। से खुला दे सका है यार, 1 मिनट। लेबर मत जा ना। और रुक जा, पैदल कहाँ जाएगा, भागल जा रहा है। वो भागल जा रहा है देखो। अरे रुक जाओ, थोड़ा सा गाड़ी वाड़ी ले लो हाथ में। हाथ में नहीं लेना, बैठना है उस पे। क्या उस्ताद सही बोल रहे हैं ना? दिखाओ इधर। हाँ हवा है इसमें। हवा नहीं रहेगा तो फिर टायर चलेगा भैया। आपको कुर्सी ला दो, कुर्सी ला दो क्या? ओ हवा तो बहुत पड़ा है इसमें। बताओ, तुम्हारे लिए कुर्सी ला के देता हूँ। वो यार कुर्सी ऐसा देता यार, कहीं पीछे टक गया तो। कुर्सी ला के नहीं देता है, समझे ना उस्ताद? इसको रख लो, टाइट खुलने में काम देगा। बड़ा टाइट है उस्ताद। कितना भी टाइट रहेगा, अपन से नहीं खुलेगा उस्ताद।
है यार, चोट लूट लग जाएगा। वो पानी पिला दे, थोड़ा तारी पिला दे। पानी पिला दे, थोड़ा तारी पिला दे। हैरान हो गया, हैरान हो गया। देखो भाई, वो बच्चा पानी लेके जा रहा है। ओ रुक जा, रुक जा। अरे नहीं, एक और चीज लेके आ रहा हूँ, 2 मिनट रुक जाओ। दुकान से गया और आया 2 मिनट। यही यार, मोबाइल थमा देता है वीडियो चालू करके, क्या वीडियो करेगा। बना रहा है बेचारा, बताओ तो कैसा इंसान है। हमारे काम का वीडियो बनाता है। मैं काट देता हूँ, काट दूँ। नहीं यार, मजाक कर रहा हूँ। थोड़ा सा और दूरी में बैठो ना। मेरे से नहीं खुलेगा। नहीं खुलेगा, मेरे को भिड़ना पड़ेगा यार। तेरे को भिड़ना पड़ेगा। और सही में? सही में। अच्छा, देखते हैं अभी। देखते हैं। वो खुल गया यार। उस्ताद, थोड़ा सा वो दूसरा, थोड़ा सा टेप पकड़ दो आप इधर से गिराना नहीं। ओ यार, भेल खराब हो जाएगा। इतने से करो, इधर से, इधर से करो। आपका जाम बना पड़ा है। एक और चीज लेके आया उस्ताद, 1 मिनट। कोयला खाली करल जाएगा,
कोयला खाली करे ले, टीम पे। हाँ अभी खोज रहा था। हाँ, बस बस बहुत हो गया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जनाब। अरे ओ यार दिख नहीं रहा है अब। हाँ बीच में मारो ना। आप वहीं रहो ना, मैं निकाल रहा हूँ क्या? यार आपको मेरी मदद करने की कोई, हम वीडियो ये बनावे फिर हम रहिए। हमारी मदद करने की आपको कोई जरूरत नहीं है उस्ताद। घुसा दीजिए। दम कर रहे हो? घुसाएगा। है? हाँ ये घुसेगा? घुसेगा। दिखा? हाँ अरे यार तुम तो यार बात लगा दिए पूरी वीडियो के। ये यार है लौड़ा, तुम तो यार इतना मेहनत से बना के पटका आया। अच्छा आंदो आंदो आंदो, कोई दिक्कत नहीं है। आंदो आंदो। सीधा करिए, सीधा करिए, सीधा सीधा करिए, सीधा सीधा जाना तो सीधा। सीधा जाने दीजिए, सीधा बाहर रखे, बाहर रखे। आगे बढ़ के ठेल दीजिए जरी। ठेल के जाइए, ठेल के सीधा जाइए, ठेल के सीधा। आज मार सकते हो। जाइए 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 हट जाइए, हट जाइए। बस बस बस। चलो अभी जल्दी का यार, रील तो नहीं बनाया, मेरे को बड़ा तकलीफ है। सामान तो 800 के ले लिए कहीं, तो कैसे नहीं मिल रहा है कहीं। हाँ देखिए तो हवा कहाँ से निकलता है ग्रुप नीचे के ऊपर। साल। तुम्हारा जो भी टायर आता है भाई बहुत जाम होता है, बहुत। पहले नीपुल गिरा देखिए, तो वहाँ जहाँ 6 पाइप रहता है वहीं से निकलता है। पाइप पकड़िए, जो पाइप से अभी निकलता होगा ना, वो पाइप के हिलाइए इधर उधर। नहीं बन रहा है। हाँ तो हिल जाता होगा तब वहीं चल के। अभी तक नहीं निकल रहा। वो हिल जाता है ना इसीलिए। लेकिन हमारे वो नहीं देख लो शीशिया वाले जानो की करो, दलिए इसे करके ठेल, तो नहीं ठेले ले तो हल्का लोग बताओ कि दलिए ठेल, तो बहन चुदा फिक्से हो गई राम माई की चलो। वही वाला सब में प्रॉब्लम होता है। जरी मनी कोई निपुलवा हिल गया ना, कभी निकलता, आप देखिए अभी नहीं निकल रहा। बाइक नहीं बिका लेबर नहीं मिला। लेट क्या आया? लेट क्या आया देखने हम जा रहे देखने पूछलिए कि लेबर के व्यवस्था है। हाँ हमारे लेबर बैठल है। अले बैठले हले तो बैठल रहे तू का मादर चल गए छोड़ के। उसका जो है ना, वो जो है पकड़ जाए नहीं, हाँ। बांधता हरदम मोछू। हाँ बहुत खराब आदमी है भाई। खराब आदमी है, बहन जो उसके काल रखा है ना, ये होशियार बना ले सुन जाते हो। हमार कन्हौ नहीं जाए वाला है से कहल। मैं देखो लेबर बाबा लाल बिहारी लास्ट में 2 गेम के जोड़ के समझ लो, 2 गेम के जोड़ के लाल बिहारी अब दोनों चल गए। एगो राहुलबाग टेलर पर चल गए, एगो अर्पण का अथी काजल के टेलर पर चल गए। तो की कर सकल लाल बिहारी, तो एकरा से लाली लेबर नहीं है ना। कल के 2 गाड़ी के गारंटी लाइए हम, गुरुजी जब फोन कर देते ना तो 2 गाड़ी के लेबर हम कहीं से लेबे तो लेबे से कहे लाल बिहारी। तो फाइनली गाइस
ये जाम टायर का ट्यूब हम निकाल चुके हैं और अब हवा डालेंगे गाइस। देखेंगे कहाँ पे पंक्चर है, कहाँ पे क्या है, कहाँ पे गिट्टी करा है, कहाँ पे काठी करा है, सब देख के कि गाड़ में गड़ा है बताएंगे। और हमारा हाथ दुख लगे रे गाड़ी के वीडियो हाथ बने दुख रहा है, यहाँ हम टायर खोल रहे हैं जब से, मालूम तुम है? तो मेहनत कर रहा था दुख रहा, हम कौन मेहनत कर रहे हैं। मेहनत, सब मेहनत में आता है जी। आप हैंडल पकड़ते तो हाथ नहीं दुखता है, नहीं दुखता। आदत मतलब लग गया होगा। इनके गाड़ी में बहुत अच्छा मस्ती किए ना, इनके गाड़ी पे लटक गए थे पीछे में। हवा डाले उस्ताद, डालिए फुल्ली। एकदम फुल्ली डालिए, खोप्पा उल्टा के, खोप्पा उल्टा के डालिए। क्या उल्टा करके? खोप्पा हाँ? खोप्पा खोप्पा उल्टा करके डालिए ना। खोप्पा क्या होता है? खोप्पा ये आ रहा है दनिया में मोबाइल बात करता है। क्या लगता है कैसा पंक्चर होगा तुम्हारा? खोप्पा के पिन गड़ गया। 295 90 R20 कौन सा ट्यूब है? 1020 रेडियल, बुटेल और कौन सा कंपनी कौन सा है जी? दूर के बार बोला ये सही बात बोले आप, सही बात बोले। इन्हें आग लगे एक बार ये टकता है। नहीं बन कोई फायदा नहीं। अच्छा मेरे को ये समझ में नहीं रतिया आता। यार बहन साहब हमरा तो पागल हो गई मोबाइल रतिया था एगो होटल में खाना खाने आया था हो गई हम 12 बजे। हाँ, ना ऐसा चीज ऐसा जन्नी था। यार हम जीवन में नहीं सोचे थे क्या तो guys बना देख हो सकते हो जाएगा। ये ट्यूब। और हाथ दर्द की मोबाइल अरे गिर एक जीते मिनट रुक जा यार मेरे जान। मोबाइल गिर जीते हमारा हाथ। तो ये रहा इनका पंक्चर। आ जाओ तुम भी घुस जाओ इसके अंदर, घुस जाओ भाई। इतना बड़ा पंचर ऊपर से हवा नहीं निकल रहा था। हवा नहीं निकल रहा था तो फिर क्यों खुलवाया मेरे से पंक्चर बनवाने के लिए? आ जाओ देखने दो मेरे को। तुम मिस्त्री के हम मिस्त्री। मैं भी हूँ मिस्त्री। तुम मिस्त्री हो, हाँ पंक्चर बना लोगे? बदगम बना लूंगा। और नहीं बना पाए तो बदगम आराम से पंचर छेदा पर हम चिप्पी डाल देंगे। फिटिंग कर लोगे? हाँ और नहीं कर पाए तो अरे यहाँ है छेदा देखो ना। मेरे को दिख गया छेदा बस। ये वो छेदे है। सोच रहा हूँ ये छेदा। मेरे को ये नहीं समझ में ये क्यों लाया जाता है? यार ये मैं लाया। अच्छा ये क्या है, ये क्या है, इसका मतलब क्या होता है मेरे को नहीं समझ में आता। ये निगरी काट है। निगरी काट है। निगरी कटन। ये भाई एक पंचर में हाँ? एक पंचर में भेज दो 100 में हमको। क्या बात कर दिया यार। 100 रुपया दे दो। एक ट्यूब के फेरा में 500 वीडियो बंद कहाँ रहा है यार ये? बीच में टिपिए ना आप। बंद रहा। हाँ बन रहा है। कितना मिनट हो लगे तो 22 मिनट हो गया। 22 मिनट क्या, हम 1-1 घंटे की वीडियो बना लेते हैं। हाँ तो बोलो उस्ताद क्या करनी है अभी? इसमें गागर बॉडी निगरी काट कर दो। अच्छा मैं देखता हूँ टायर के अंदर क्या प्रॉब्लम है, ठीक है ना उस्ताद? ठीक है। कागज बॉडी लगाना क्यों बना लो थोड़ा दे देना संगा और टायर में ओमनी डाले के पड़तो है लड़वा सही में बड़ा कट है। नहीं नहीं हम 1 इंची का कट है दोस्तान, 1 इंची का कट है। कार का पड़े नहीं नहीं 1 इंची का कट है, 1 इंची का कट है। इसमें कुछ नहीं करना है 1 इंची का तार कट के है, आग आपको लगा डालना दे पड़ेगा आग उस्ताद। लगा देंगे तार में ऐसा है, आग लगाओ तो अभी, आग लगा अभी देंगे। लगाओ आग। बोसरी गई तार में जान नहीं है हम 500 रुपया को नहीं लगाएंगे बोसरी गोद मनानी का बाहर में कितने दिख रहा है?
अंदर से खींच लूं की? यहाँ है क्या? ये क्या हाँ है? वही है। ठोक के दिखाओ कितना बाहर में अंदर निकला हुआ है। अच्छा मैं निकालूं क्या अंदर से? निकाल दे यार, निकाल दे ठोक के इधर। उल्टा नहीं निकाला। अरे निकाल रेला मैं उधर तो। निकालेगा तो ज्यादा छेदा हो क्या जाएगा। को छेदा होगा? जब अंदर घुस गया इधर से तो उधर से उधर से निकल पतला सकता घुसा है, इधर से मोटा घुस जाएगा। है। आधा घुसा हुआ है कांटी अंदर में। बोल आधा। दो डिग्री डिग्री यार, दूसरा छेदम तो नहीं तुम हिला दिया। हिला भी जाएगा तो क्या? देखो देखो कितना मोटा कांटी है भाई, देखो। टेढ़ा। तो गाइस देख सकते हो ये रहा कांटी। तो अभी हम इसको निकालते हैं गाइस। कैसे निकालते हैं? टूट गया। ये देख भाई कितना मोटा काठी है, देख ले। डालेगा ना ओमनी? नहीं यार, नहीं डालेगा? नहीं मेरा कोई टेंशन नहीं रे। ट्यूब ईयर डलाएगा, ईयर जाएगा। कोई मेरे को बात कोई नहीं टेंशन यार, इसमें जान भी नहीं है। कोई दिन आग लगा देंगे स्टार्ट खोल के। आग लगा दो भाई अभी मेरे सामने, तब मैं मानूं। नहीं यार, अभी चलाना है इसको। आग लगा तुम दो यार मेरे इसमें ट्यूब पेस्ट लगाओ। सामने। ट्यूब पेस्ट से क्या होगा? ट्यूब तो ट्यूब है। ट्यूब का जात ट्यूब होता है, ओमनी का जात ओमनी होता है, ओमनी की जात पैड पैच होता का है। जात पैच होता हाँ, है। ओमनी की जात पैड होता है। ओमनी का जात टायर नहीं होता है, हाँ। गेटर का जात टायर होता है भाई।